हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। गाइस सुबह टाइम था 7:30, हम दुकान पहुंच गए थे बहुत ही गर्मी में। तो गाइस मामू ने फ़ोन कर दिया तो उनकी दुकान जाने लगे। वो बोल रहे थे कि डंपर में काम है। तो गाइस हम डंपर के पास ही पहुंच गए। इस गाड़ी का सेल्फ खोलकर ड्राइवर को देना था। तो गाइस ये सेल्फ बंधा है, इसको खोलते हैं। तो गाइस हमने खोल दिया, ये बाहर आ गया और ड्राइवर को भी दे दिया। तो गाइस अब जाते हैं, यहाँ हाथ काफ़ी गंदे हो गए थे तो हमने वहीं पे खंतिया से पानी से हाथ धुल लिया बढ़िया से। भाई साहब ये हमको छोड़ने भी जा रहे थे दुकान। तो गाइस हम दुकान पहुँच गए, टाइम हो गया 6 बज गए तो हम जिम की ओर निकल लिया। तो गाइस रास्ते में ये देखिए नदी मिलती है जो कि अब नाला बन चुकी है गर्मी की वजह से। और आगे गए गाइस तो रायपुर में इतना खतरनाक एक्सीडेंट हुआ। ये देखिए गाइस, ये ट्रक पलट गया जिसमें से 2 कार और 2 बाइक और 1 ट्रक ये सब चपेट में आ गया। तो ये गाइस ये ड्राइवर को, भाई साहब को निकाला गया जो सही सलामत निकले। तो गाइस किसी को ज़्यादा चोट नहीं आई लेकिन काफ़ी वो हो गया था। तो गाइस फिर हम जिम पहुंच गए। जिम पहुंचे, वहाँ पे हमने ट्राइसेप की वर्कआउट की थी, ये वार्म अप चल रहा था। फिर उसके बाद हम घर गए। तो गाइस आ गए हैं घर बढ़िया से। अब जा रहे हैं बस सोने। तो मिलते हैं अगले व्लॉग।